नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हर पीली चीज दिखने वाली सोना नहीं होती, वैसे ही हर खांसी कोरोना नहीं होती। ये तो हो गई मजाक की बात। आज हम बात करेंगे खांसी के ऊपर। खांसी के कई कारण होते हैं। पहला होता है जो कि स्मोकिंग की वजह से होता है, उसे कहते हैं हम सीओपीडी। दूसरा ब्रोंकियल एस्थमा होता है, जिसमें कि सांस लेने में नहीं, सांस छोड़ने में दिक्कत होती है, जो कि कई कारणों की वजह से हो सकता है। एलर्जी की वजह से हो सकता है, धूल मिट्टी की वजह से हो सकता है। तीसरा होता है कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज की वजह से सांस लेने में दिक्कत आ सकती है। तो कृपया करके इसे आप हल्के में ना लें, अपनी खांसी की जांच कराएं अपने नजदीकी अस्पताल में। धन्यवाद।